नमस्कार दोस्तों, यह होंडा की बाइक मेरे पास आई है। तो हम जानेंगे कि आप किस तरह से घर पे भी पता कर सकते हैं कि आपकी कोई सी बाइक हो, हीरो, होंडा, टीवीएस, बजाज, कि आपकी बाइक के बेरिंग ख़राब है या नहीं है। ठीक है, आप घर पे भी पता कर सकते हैं। सबसे पहले आपको गाड़ी को मेन स्टैंड पे खड़ी कर लेना इस तरह से। इसको वही लैंप फ्री होना चाहिए, पीछे वाला हो या आगे वाला हो। ठीक है, तो अभी हमें आगे वाला बेरिंग चेंज करना है इसमें। तो देखिए, आप इस तरह से पता करेंगे। मेन स्टैंड में खड़ी करने के बाद टायर को पकड़ के थोड़ा हिलाना आपको। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये चाल हो रही है। ठीक है, तो इस तरह से आप पता कर सकते हैं कि यहाँ पे जैसे हिलाओगे तो होता क्या है कि जब आप बाइक चलाते हैं तो आगे से एक धड़ धड़ का आवाज़ आता है। ठीक है, खटखट का, यही कारण होता है बेरिंग ख़राब होने की वजह से। ठीक है, तो ये देख सकते हैं आप, इस तरह से पता कर सकते हैं पीछे वाला हो या आगे वाला हो। ठीक है, तो इसके अंदर आपका जो बेरिंग लगता है वो 6301 लगता है, जो कि हम इसमें रिप्लेस करने वाले हैं। और जब भी आप बेरिंग डलाए बाइक के अंदर तो ओरिजिनल बेरिंग ही डलाए, क्योंकि लोकल नहीं चलते हैं। तो अभी हम इसमें डालने वाले हैं एनबीसी के ओरिजिनल बेरिंग। ठीक है, तो ये होता है दोस्तों ओरिजिनल एनबीसी का बेरिंग है। इसमें कुछ नंबर वगैरह छपे होते हैं जिससे आप पता भी कर सकते हैं कि लोकल है, ओरिजिनल है। तो छोटी सी वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, आप हमारे चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब करें।